यहाँ जानवरों के बारे में और भी दिलचस्प तथ्य हैं। एक, कंगारू पीछे की तरफ नहीं चल सकते। दो, तितलियां अपने पैरों से स्वाद का अनुभव करती हैं। तीन, बंदर केले के छिलके को हमेशा नीचे से छीलते हैं। चार, ऊंट एक बार में 40 गैलन लगभग 150 लीटर पानी पी सकता है। पांच, नेवला सांप के विष से प्रभावित नहीं होता, इसलिए वह सांपों से लड़ सकता है। सिक्स, ब्लू व्हेल का दिल इतना बड़ा होता है कि एक इंसान उसकी धमनियों में तैर सकता है। सेवन, बिल्ली के कान में 30 मांसपेशियां होती हैं, जिससे वह अपने कानों को विभिन्न दिशाओं में घुमा सकती है। आठ, हाथी इकलौता ऐसा जानवर है जो कूद नहीं सकता।